Assalamualaikum, this is Imran Jabbar from GFS Builders International Sales Department। अच्छा, आज मैं आया हुआ हूँ हमारे नॉर्थ टाउन फेज़ 1 के प्रोजेक्ट के अंदर। तो इंशाअल्लाह ताला आज आपको दिखाएंगे आज जो हमारे फेज़ 1 के अंदर जो घर बन चुके हैं, लोग बना रहे हैं और माशाल्लाह से मज़ीद लोग ग्रेजुअली आके अपने घर बना के शिफ्ट होना भी शुरू हो चुके हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आपको मैं दिखाता हूँ हमारी साइट, आप देखें।